दोस्तों आपको खर्राटे बहुत ज्यादा आते हैं, रात में सोने के बाद इतने ज्यादा खर्राटे आते हैं कि लोग आपको ताना मारते हैं, और ये ताना सुन सुन के आप जो है परेशान हो चुके हैं। तो होम्योपैथ में एक टॉप मोस्ट मेडिसिन है दोस्तों, जिसका नाम है ओपीएम 30 पोटेंसी में आप ले सकते हैं। सुबह शाम अगर दो दो बूंद अगर कंटिन्यू 15 से 20 दिन करते हैं तो 100% आपके खर्राटे जो आ रहे हैं, जो खर्राटों की वजह से आप लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हैं, वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा दोस्तों। आप ओपीएम 30 पोटेंसी में लेना ना भूले दोस्तों, बहुत यूनिक मेडिसिन है।